अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ ठीक ठाक अलहमदिल्ला। आज कौन सा फ़ोन लेके आए हैं और क्या इशू है भाई उसमें? आज X6 मैक्स लेकर आया हूँ। एक इसकी मेमोरी अपग्रेड करवानी थी, दूसरा इसकी बैटरी के सेल्स चेंज करवाने ठीक है, थे। कितने जीबी था और कितने जीबी में कन्वर्ट करवाया? 64 था, 256 में भाई ने किया। और और बैटरी बैटरी का क्या मसला आ रहा था आपको? बैटरी की हेल्थ हो गई थी 76 और बहुत जल्दी ड्रेन हो रही थी। ठीक है। तो भाई ने प्रॉपर सेल चेंज करके दिए हैं, मैसेज रिमूव करके दिया है। और मेमोरी और अपग्रेड, ये और दोनों मैं चीज़ें कितनी देर में आपको करके भाई दी? ने पूरे 1 घंटे में मुझे फ्री 1 घंटे किया है। में आपकी मेमोरी अपग्रेड भी हुई हाँ है और जी, बैटरी भी बैटरी अपग्रेड भी हुई है। चेंज हो गई है। हर दफ़ा की तरह इस दफ़ा भी सेटिस्फाई होके जा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सेटिस्फाइड दूसरे हूँ लोगों को भी काफ़ी। रिकमेंड करते हैं? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जिसको जो मुझे कहता है आईफोन का काम है, मैं एक ही दुकान पे भेजता हूँ, अहमद भाई की आईफोन लैब। और चलें, ये बेहतरीन है। चलें, बहुत शुक्रिया। देखो